इसका टायर खोला है and इसमें डलने वाली है कपिंग रबड़ न्यू। जो प्रॉब्लम आ रही थी क्लच रिलीज करते टाइम, कुछ इसकी कपिंग रबड़ ये चेक कर सकते हो। ये है, ये भाई कह रहे थे ये यहाँ से इस तरफ से देखो, ये गैप दिख रहा हो तुम्हें, देखो क्लोज करके दिखाता हूँ, देखो ये यहाँ से गैप दिख रहा है, इसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है मुझे क्लच रिलीज करते समय। तो टोटल जो इसमें कॉस्ट पड़ी, इसमें भाई फिल्टर चेंज हुआ है एंड पीछे के रबड़ क्लपिंग बोलते हैं शायद उनको, वो चेंज हुए हैं बिकॉज ये स्किड आ रहा था एक ही जगह जब मैं क्लच रिलीज कर रहा था, सो आपको साउंड सुनाया था। तो हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस आज हम जा रहे हैं अपनी एक्सट्रीम की सर्विस कराने। थर्ड सर्विस इसकी होने वाली है एंड एक बार भाई तुम बाइक चेक करो, देख रहे हो गंदी कितनी हो रही है। तो इसकी सर्विस कराएंगे एंड एक चीज़ तुम्हें दिखाता हूँ। मैं इसको भी, तुमने अगर मेरा पिछले वाला ब्लॉग देखा हो, उसको मैं इसको लेके गया था तो उन्होंने टैबलेट इसका सेट किया था, बट उसके बाद से इसकी साउंड थोड़ी चेंज हो गई है। अभी तो नॉर्मल आ रही है। एंड एक चीज़ और है इसमें, ये प्रॉब्लम आपकी में भी आ रही होगी, मैं आपको दिखा देता हूँ एंड सुनना। अरे यार अभी तो स्टैंड लगा हुआ है, स्टैंड हटाते हैं एंड मैं आपको चेक कराता हूँ। ये देखना, आवाज़ आ रही है आपको? यही वही प्रॉब्लम आ रही है कुछ, ये भी सॉल्व करानी है एंड जल्दी से चलते हैं सर्विस सेंटर। उसके बाद देखते हैं, पहले तो यहाँ से हम जाएंगे शिवम फिगर, क्योंकि भाई उनके जो नियर बाय सर्विस सेंटर है उसमें थोड़ा सही होता है, क्योंकि भाई सिंगला पे हम लेके जाते हैं भाई वो टाइम बहुत लगाता है। तो शिवम भाई की थोड़ी जान पहचान है, अरे गाना सकते हैं, बड़े आदमी है। हाँ तो वहीं चलते हैं और वहाँ चलेंगे, सर्विस कराएंगे बाइक की एंड मैं आपको बताऊँगा कितना कॉस्ट पड़ा इसमें, क्या इसका सर्विस के बाद क्या इसका वो रहेगा भाई। ओके एंड साउंड चेक कर लो भाई, तो ऐसा कुछ साउंड आ रहा है इसका भी। चलते हैं जल्दी से, निकलते हैं सर्विस सेंटर के लिए। सो गाइस बाइक हो चुकी है फुल, ये चेक कर लो तुम, ये देखो फुल है ना। चलते हैं जल्दी से शिवम के घर पे यार। एंड भाई जो क्लच रिलीज करने में प्रॉब्लम आती है ना, वो प्रॉब्लम आती है सेकंड गियर में भी। सेकंड गियर में अगर मैं बाइक को उठाता हूँ तो उसमें भी प्रॉब्लम आ रही होती है। सो इसलिए भाई वो प्रॉब्लम पता है, बहुत परेशानी वाली प्रॉब्लम है। बाई चांस अगर आपकी चेन रास्ते में टूट जाती है तो आपको वहां पे प्रॉब्लम हो सकती है। सो इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा, अगर आपकी बाइक में प्रॉब्लम आ रही है ना भाई, उसको करा लेना सॉल्व। और अगर सर्विस सेंटर वाले बोलते हैं ना भाई कि ये तो नॉर्मल है मत कराओ, भाई मैं बोल रहा हूँ उनके पीछे पड़ जाओ, पर वो प्रॉब्लम करा के रहना, उस प्रॉब्लम को मत छोड़ना। भाई सर्विस सेंटर वाले तो बोल देंगे कि नॉर्मल प्रॉब्लम है, नॉर्मल नहीं होती भाई है, आगे जाके बहुत बड़ी प्रॉब्लम बनती है। एंड इंजन के लिए तो और प्रॉब्लम बनती है भाई। बाई चांस अगर इंजन के अंदर से कोई भी पार्ट डैमेज हो गया उसी प्रॉब्लम की वजह से, तो भाई इंजन में तो बहुत खर्चा बैठ जाएगा। इसलिए रिकमेंड करूंगा उनके पीछे पड़ जाना, बट प्रॉब्लम सॉल्व करा के रहना। आगे से लेंगे यू टर्न भाई, थॉर देख रहे हो, मस्त लगती है भाई। इसे क्या बोलते हैं सबको पता, हमारी लैंग्वेज में वैगनार बोलते हैं, कोई कोई इसको भाई कनस्तर बोलता है भाई। भाई जिस बंदे के पास नहीं है ना, उससे पूछो, उसके लिए तो ये भी ड्रीम कार है। जिस बंदे के पास कार नहीं है भाई, वो बस ये सोचेगा कार मिल जाए उसे। ये रियलिटी है भाई, बेशक बंदा कुछ भी बोले गाड़ी के बारे में। एक तो भाई नोएडा में रोज रोज बारिश होती रहती है, क्या ही कर सकते हैं।
पूरे में गीला गीला। भैया संडे उस वजह से पता है जाम कम है, ट्रैफिक बहुत कम है संडे की वजह से। वरना अगर भाई आज मंडे होता है ट्यूसडे होता है और इस टाइम पे मैं निकल रहा हूँ ना, अभी ऑलमोस्ट घड़ी तो है नहीं यार, अभी ऑलमोस्ट 10:30 हो गए हैं। एंड अगर इस टाइम पे आप निकलोगे भाई, सबको पता है नोएडा में तो क्या ही हाल रहता है इस टाइम पे। आगे से लेना है लेफ्ट, आपने तो देखा ही होगा यार, लॉजिक्स जा रहे हैं हम, लॉजिक्स तो सबको ही पता होगा। भाई इवेंट ब्लास्ट आ रहा हो तो यार उसके लिए सॉरी, क्योंकि क्या ही कर सकते हैं यार, हवा ही चल रही है। मैं जब से इसका टैपेट सेट हुआ है ना, उसके बाद से इसकी साउंड बिल्कुल बदल गई है। नॉर्मल एक्सट्रीम की साउंड और इसकी साउंड कंपेयर करना, इसकी साउंड बिल्कुल अलग है। ठोक दी क्या भाई गाड़ी वाले ने, पुलिस वाला। एंड भाई वेट करो, इसका ब्लॉग आने वाला है टायर चेंज का, इसमें टायर मैं चेंज कराने वाला हूँ, रियर टायर चेंज कराऊंगा एंड फ्रंट भी। इसमें डलवाएंगे आपको S1, H1 नहीं S1, क्योंकि S1 जो आता है 120 सेक्शन में आता है, H1 140 150 वो डलवाने का फायदा नहीं है, क्योंकि भाई मैं ग्रिप तो नहीं कह सकता, बट इसमें माइलेज में भी प्रॉब्लम आ सकती है और टॉप स्पीड में भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो भाई मैं तो नहीं डलवाऊंगा बड़ा टायर, ना ही 130 सेक्शन ना 140 सेक्शन, में नॉर्मल डलवाऊंगा 120 सेक्शन का जो टायर इसमें आता है कंपनी फिटेड वही। एंड फ्रंट टायर में भी 90/90 का आता है, तो 90/90 का डलवाऊंगा फ्रंट में। तो फ्रंट में तो भाई वैसे भी चेंज करने का कोई फायदा नहीं है, हैंडलिंग से कॉम्प्रोमाइज करोगे सबसे पहली चीज। एंड ब्रेकिंग में भी प्रॉब्लम आ सकती है, बिकॉज भाई अगर तुम टायर चेंज कराओगे तो भाई प्रॉब्लम तो आएगी। सो जो कंपनी फिटेड भाई टायर आते हैं उन्हीं को डलवा लिया करो यार, वरना भाई टायर बड़े करने से लुक आता है भाई। बाइक तो मैं मानता हूँ, दानिश भाई की बाइक देख लो, उसमें भाई 190 सेक्शन डला हुआ है भाई, पीछे से देखो कितना वाइट टायर लगता है वो, मजा आता भाई देखने में। एंड जिन बंदों ने भाई गुड़गांव वाला ब्लॉग देखा, एम्बुलेंस पॉल वाला, वहां पे भाई वाइट ब्लू ब्लॉग भाई आए थे, उनने डलवाया हुआ था 140 सेक्शन, वो भी भाई मस्त लग रहा था देखने में। बट यार वही है ना कि कॉम्प्रोमाइज हो जाता है भाई, कुछ भी अपग्रेड कराओगे कॉम्प्रोमाइज होता है। एंड भाई विंड ब्लास्ट तो बहुत आ रहा है सच में भाई। एंड भाई एक क्वेश्चन और मुझे ये बताओ, अभी तो भाई देखो मैं सच बता रहा हूँ तुम्हें, मैं अपने फोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, सो मुझे कमेंट में भाई सजेस्ट करो मैं डीजे एक्शन 2 लूं या GoPro 12 लूं, मुझे बताना भाई कौन सा बेटर रहेगा। एंड भाई एक चीज और बताना कि 7100 मोटिव का 10W40, उसका अगर किसी बंदे ने डलवाया हो उसका एक्सपीरियंस कैसा है वो मेरे को बताना, क्योंकि भाई मैं सोच रहा हूँ डलवाने के लिए, बट अभी तो सर्विस सेंटर जा रहे हैं, वो अपना वाला डालेंगे, हीरो का जो आता है 40+ आता है शायद हीरो का, वो डालेंगे, वो तो अभी वही डलवा लेंगे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है अभी तो। एंड भाई काम चल रहा है, ये हम आ गए नोएडा सिटी सेंटर। भाई यहाँ से मुझे रास्ता नहीं पता, तो मैं लिख खोलूंगा फोन में लोकेशन, सो मैं तुम्हें सीधा मिलूंगा शिवम के घर पे। भाई तो बड़े आदमी आ चुके हैं शिवम, ये जाके भाई सर्विस सेंटर पे चल रहे हैं, उनकी जान पहचान है सर्विस सेंटर पे, तो हो सकता है थोड़ी जल्दी हो जाए। एंड भाई तुम्हें प्रॉब्लम तो मैंने दिखाई दी है, वो प्रॉब्लम भी रिजॉल्व करा लेंगे। ये चेक करो नोएडा हाट, भाभी भाई अपाची RTR 310, नई वाली नहीं, नई वाली हाँ, नई वाली भाई, विंगलेट है, नई वाली है ना, हाँ। चलते हैं जल्दी से सर्विस सेंटर, बहुत देर लगा दिया यार इन्होंने वैसे आने में, भाई सब नहा रहे थे। भाई चेक करो मोटो 01, सब्सक्राइब कर देना भाई को। भाई तो भगाने के मूड में यार शायद, भाई देख रहे हैं हैंडल वॉबलिंग,
इसीलिए मुझे भाई वो कराना है, अलाइनमेंट टायर का। लेते हैं लेफ्ट। कहाँ है? भाई 10 का तो आवाज तो सुनी होगी। एंड भाई वो तो सबका ड्रीम है। अब भाई क्या ही करें यार, प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आ रही है यार। हीरो वालों यार कुछ कर लो यार, अच्छा खासा थोड़ा बहुत कर लो इंजन में, रिफाइनमेंट ले आओ थोड़ी सी, अच्छा रहेगा यार। तुम्हारी सेल बढ़ रही है, इसका मतलब ये नहीं है यार तुम रिफाइनमेंट की। इधर तो पानी भरा हुआ है, आगे से लेते हैं। मुझे तो रास्ता पता नहीं भाई, इन्हीं को पता है। नोएडा में 20 साल से रह रहे हैं, मैं तो भाई 3 साल से रह रहा हूँ। वो तो रग रग से वाकिफ होंगे नोएडा की। एंड ये आ चुके हैं हम हीरो के सर्विस सेंटर, ओम शिप ऑथराइज एक्सपीरियंस सर्विस सेंटर। अंदर है भाई, आगे लो आगे लो। बाइक होने वाली है वॉश। अभी पैशन प्रो वॉश हो रही है, उसके बाद हमारी वॉश होगी, उसके बाद होगी शिवम भाई की वॉश है भाई। बिल्कुल भाई, अब हमारी होने वाली वो तगड़ी वाली है। भाई हम भी बाइक की एक डालेंगे। बार चेक करो यार, मतलब कंडीशन चेक करो कितनी गंदी हो रही है। वॉश हो रही है भाई। वॉश होने के बाद इसको सर्विस कराएंगे भाई। जो तुम्हें पावर प्रॉब्लम बताई थी उसको भी दिखाएंगे एंड देखते हैं वो पावर प्रॉब्लम रिजॉल्व होती है नहीं होती। आ चुकी है वे पे एंड ये देखो इंजन ऑयल चेंज हो गया, देख रहे हो, सुनहरा इंजन ऑयल एकदम चमकदार बढ़िया। एंड अभी इसकी चैन की प्रॉब्लम है, उस तरफ से चैन भी देखेंगे। एंड अभी चैन ल्यूब होगी, इसकी चैन ल्यूब हुई नहीं है अभी, चैन ल्यूब भी कराते हैं इसकी एंड अभी चेक करते हैं। और बाकी भाई ने कर दिया भाई स्टार्ट, ये देखो चेन ल्यूब होने के बाद आगे से चेक भी कराएंगे उसमें चैन में कहाँ से आवाज़ आ रही है। इसका टायर खोला है एंड इसमें डलने वाली है कपिंग रबड़ न्यू। जो प्रॉब्लम आ रही थी क्लच रिलीज करते टाइम, जो जर्क खा रही थी बाइक, उसके लिए भाई इसमें कपिंग रबड़ डलेगी एंड देखते हैं उसके बाद वो प्रॉब्लम रिजॉल्व होती है नहीं होती, चेक करेंगे तो सर्विस के बाद। कुछ इसकी कपिंग रबड़ है, चेक कर सकते हो, ये है। ये भाई कह रहे थे ये यहाँ से इस तरफ से देखो, ये गैप दिख रहा हो तुम्हें, देखो मैं क्लोज करके दिखाता हूँ, देखो ये यहाँ से गैप दिख रहा है, इसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है वो जो क्लच रिलीज करते समय, वही प्रॉब्लम रिजॉल्व होगी। देखते हैं भाई क्या सीन रहेगा उसके बाद। ये बाइक की सर्विसेज हो चुकी हैं डन, ये मेरी वाली, ये शिवम की। एंड भाई अगर बिल की बात करूँ, टोटल जो इसमें कॉस्ट पड़ी, इसमें भाई फिल्टर चेंज हुआ है एंड पीछे के रबड़ क्लपिंग बोलते हैं शायद उनको, वो चेंज हुए हैं बिकॉज ये स्किड खा रहा था एक ही जगह जब मैं क्लच रिलीज कर रहा था, सो आपको साउंड सुनाया था, वही साउंड इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी वो चेंज हुए हैं बिल्कुल, वो घिस चुके थे। एंड और जो इसका टोटल बिल पड़ा मेरे को, इसका जो बिल आया है 986 रुपीज़, 986 रुपये इसका टोटल बिल पड़ा। उसके बाद इसकी पूरी सर्विस हो चुकी है। एंड और तो भाई यही था पूरी वीडियो में एंड ब्लॉग में। एंड मेरे को भाई चैनल को कर देना सब्सक्राइब एंड वीडियो अगर पसंद आई भाई लाइक भी कर देना। एंड ब्लॉग को करते हैं यहीं पे ख़त्म ऐसी और मज़ेदार वीडियो के साथ। जब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।